subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. ट्रैवलर करुणेश आपसे एक्टिंग करवाओगे क्या? एक्टिंग करोगे क्या? करोगे एक्टिंग? सबको एक साथ करना है। ये हाथ खड़ा करना तो आपको बाबू बोलना है ना, और ये हाथ खड़ा करना है आपको ताली बजानी है। ओके, आर यू रेडी? बच्चा बड़ा खुश हो रहा है। तो आइए शुरू करते हैं। कभी बचपन तो कभी जवानी है। वाह वाह, खुल के। कभी बचपन तो कभी जवानी है। आप वीडियो बना सकते हो, शूटिंग कर सकते हो, रिकॉर्ड कर सकते हो, यहाँ के लम्हों को डेली तो आओगे नहीं। कभी बचपन तो कभी जवानी है, गुजरती किस तरह से जिंदगानी है। कौन किस पर मेहरबान होता है, आप बॉलीवुड में आए, आपकी स्वागत भरी मेहरबानी है। कि बहकते, जी हाँ, कि बहते अश्कों की जुबान नहीं होती, दो लफ्जों में मोहब्बत बयान नहीं होती। मिल जाए मोहब्बत बॉलीवुड की तो कदर करना, क्योंकि बॉलीवुड की मोहब्बत हर किसी पर निसार नहीं होती। इधर गम हो गया, इधर गम हो गया है, तालियां बजा दो, खत्म हो गया है। मैं हूं संजय वर्मा, एक्टर। यू कैन सर्च मी यूट्यूब, तारक मेहता का उल्टा चश्मा। जब भाभी और जब वो अब्दुल की दुकान टूट जाती है तो टप्पू में सामान लेके जाते हैं, चप्पल रोटी वाला सुभाष का कैरेक्टर किया। भाभी जी घर पे सीरियल पवित्र रिश्ता, ले जाने कितने अन्य सीरियल में मैं आता रहता हूँ छोटे मोटे कैरेक्टर में। अब जैसी शक्ल है वैसी रोल मिलते हैं। यस, तो अब मैं दिखाना चाहूंगा यहाँ पे क्या, ये टेक्निकल डिपार्टमेंट है। यहाँ पर यहाँ के जो कलाकार वो पर्दे पे नजर नहीं आते, लेकिन जो पर्दे पे नजर आते हैं ये उनमें प्राण फूंकते हैं। पहले जब शूटिंग वो करते थे, फाइटिंग सीन या कोई भी सीन, स्टंट सीन, तो उसमें चोट लग जाती थी, लेकिन अब हम स्टंट सीन यहाँ भी कर सकते हैं। जो आप सोचोगे वो यहाँ साकार कर सकते हैं। क्रोमा कहते हैं, क्रोमा में हरा और नीला पर्दा इस्तेमाल होता है। यस, और क्योंकि हमारे शरीर में हरा नीला कोई कलर नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम काले रंग का इस्तेमाल करेंगे क्रोमा पे, तो बाल काले हैं, दाढ़ी मूंछ काली है, आंखें काली, तो यानी जब बैकग्राउंड चेंज करेंगे तो पता नहीं चलेगा कि बाल कहाँ है और आंखें कहाँ है। आइए सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा क्रोमा। मेरे साथ पूरी लाइट कैमरा। बच्चे को नीचे बिठा दीजिए उसी पे। ये देखिए तानाजी फिल्म है, छोटी सी पहाड़ी का सेट बनाया, दिखा दिया जंप मारते हुए। ये छज्जा नहीं, ये पुलिया बनाई गई है। क्रोमा ग्राफिक्स के माध्यम से इसको घोड़ा दौड़ा दिया। MS धोनी फिल्म देखी होगी, डुप्लीकेट की जगह चेहरा जोड़ दिया। पीछे वीडियो चला दी प्लेग्राउंड की। हम किसी भी आर्टिस्ट को सेट कर सकते हैं क्राउड में, और फायर इफेक्ट दे सकते हैं बिना माचिस बारूद के। हेलीकॉप्टर से भी हम जंप लगवा सकते हैं। ये जो जंगल है, फिल्म का नाम है पुष्पा झुकेगा नहीं। ये जंगल ग्राफिक्स के माध्यम से बनाया गया है, वर्ल्ड में कहीं भी नहीं है। तैरती हुई लकड़ी पर दौड़ता हुआ कलाकार, थर्माकोल की लकड़ी है। फाइटिंग सीन, जंप मारने वाले सीन। तेरी अदा अशरफी शिवल्ली जो गाना है, ये गाना झरने पे नहीं क्रोमा पे शूट हुआ है। झरने का वीडियो बाद में लगाया गया है, चप्पल छोड़ के। एयरपोर्ट बना सकते हैं, अपनी मनपसंद फ्लाइट दिखा सकते हैं। फिल्म अवार्ड शो की तरह हम जंगल बुक जैसी फिल्मों में जानवरों से भी एक्टिंग करवा सकते हैं और खतरनाक पशुओं से डायलॉग बुलवा सकते हैं। कृष्ण, शक्तिमान, स्पाइडरमैन, हीमैन जैसे कैरेक्टर क्रोमा के माध्यम से ही अपनी कला का परचम लहराते हैं और बोलते हैं। अरे कैसा लगा? मोगेम्बो मोगेम्बो। पहली बार इतने सारे मोगेम्बो देख रहा हूं।
साथ में हवा हवाई। ओके, अब बारी आती है डबिंग की। जब फिल्म देखते हैं तो देखते हैं कि यानी हजार की तादाद में हीरो अकेला बोल रहा तो उसकी अकेले की आवाज आती है। जब शूटिंग करते तो कोई खांस रहा है, किसी का मोबाइल बजने लगा, किसी के यानी बहुत सी आवाजें उसमें रिकॉर्ड हो जाती है। वो पुरानी आवाज को सुन के भी दोबारा से डबिंग करनी पड़ती है। और ऐसे भी कलाकार हैं जिनकी पर्सनालिटी चाहे कैसी भी थी लेकिन उनकी आवाज में दम था तो वो भी हिट हो गए। कमाल करते बैरा, हम अंग्रेजों के जमाने के जेल है। और तुम्हें सुनो आइए मेरे सामने, माँ कसम ये वादा मैंने किया था तो देता आगे मेरी मौत का तमाशा देखने। गब्बर सिंह सांप को हाथ से नहीं पैरों से कुचला जाता है। गब्बर रोज सभा कितने आदमी थे, अरे क्या पकते हो मैं जानता हूँ। माओजे यह मजदूर का दिखा दिया, चल तन्नू तेरी पसंद की इज्जत का सवाल है। मैं जानता हूँ वासुदेव, मैं जानता हूँ। तो ये वो कलाकार हैं जिनकी आवाज सुनकर यानी वो अपनी आवाज के माध्यम से हिट हो गए क्योंकि वो डबिंग अच्छी करते थे। और इसके बाद बारी आती है एक्स्ट्रा आवाजों की। जैसे हीरो दौड़ रहा है, उसके जूते की आवाज होती है, शूज पहन रखे थे, हीरो ने अगर पजेब पहने की पजेब की आवाज आएगी। आगे गए तो घोड़े पे बैठ गए, घोड़े के दौड़ने की आवाज आती है, घोड़े के हिरनाने की आवाज आती है। हम सोचते कि घोड़े के माइक मुंह पे माइक लगा देते होंगे इन हिरनाने के टाइम में, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, सब जुगाड़ होता है। आइए इनको कहते हैं एक्स्ट्रा आवाजें। एक्स्ट्रा आवाजें कैसे रिकॉर्ड होती है मैं आपको दिखाना चाहूंगा। ओके, यस, मैं बुलाना चाहूंगा सूरज जी को जो एक्स्ट्रा आवाजें आपको सामने पेश करेंगे। यस, और देखना चाहोगे, मिलना चाहोगे ना? ओके, और तालियां बजाइए। ओके, हेलो एवरीवन, मजा आ रहा है आपको? पक्का ना? ना टेक्निकल फ्लोर है इसलिए थोड़ा सा आपको लेक्चर टाइप लग रहा होगा कि भाई मैं घूमने आ गए, मेरे को पढ़ाने कहाँ बैठ गए। लेकिन थोड़ा सा बेसिक वे में हम बताएंगे। और मैं जिस पार्ट के लिए आया हूँ वो स्पेशल है सपोर्टिंग वॉइस के लिए। मतलब आप लोगों ने कभी गौर किया एक फिल्म में हम सपोर्टिंग वॉइस कितने सुनते हैं बिना डायलॉग के? जैसे कि शोले फिल्म देखने बैठ जाते हो तो उसमें दौड़ते हुए घोड़े के टाकों की भी आवाज हमें सुनाई देती। घोड़े के पैर पे कोई माइक नहीं दिखता, उसके पीछे माइक लेके हम भी नहीं भाग सकते, धीरे दौड़ भाई मुझे आवाज रिकॉर्ड करनी है। उसी तरह से हीरोइन चलती है तो उसकी घुंघरू की छनछनाहट हो गई, कोई चीज उठाई जाती है, कोई चीज रखी जाती है। होटल का सीन है, वेटर ग्लास में पानी भरता है तो पानी भरने की भी आवाज हमें सुनाई देती है। तो ये जो सभी आवाजें होते हैं इसे हमें अलग से रिकॉर्ड करना होता है। इस टेक्निक को कहा जाता है फॉलिंग। और फॉलिंग के लिए इस तरह के कुछ स्पेशल माइक होते हैं जिन्हें CO2 माइक या कंडेंसर माइक भी हम कह सकते हैं। इसकी खास बात ये होती है कि इसके रेडियस में छोटी सुई भी गिर जाती है, उसकी भी फ्रीक्वेंसी वो कैच करता है और जब हमें आउटपुट मिलता है तो हाई फ्रीक्वेंसी मिलता है, तो हम लाउड स्केल में सुन सकते हैं। हालांकि ये आवाज रिकॉर्ड करने के लिए एक वन साउंड प्रूफ स्टूडियो होना जरूर होता है जिसमें एक वन आइसोलेशन सिस्टम इसके हिसाब से सेट किया जाता है। ये ओपन स्टूडियो है, फिर भी मैं यहाँ पे आपको 2-3 लाइव एग्जांपल दिखाऊंगा तो आपको इसका फंडा पता चल जाएगा। जिसमें से फर्स्ट एग्जांपल होगा, आप में से कितने लोगों ने यहाँ पे मिशन मंगल फिल्म देखी है अक्षय सर की? ओके, तो एक 30-40% लोगों ने देखे। जिन्होंने नहीं देखी उनको बताना चाहूंगा, मिशन मंगल फिल्म एक रॉकेट साइंस बेस्ड फिल्म थी। हमारा मंगलयान जो गया था, हम इंडियंस के लिए वन ऑफ द प्राउड मोमेंट। एक्चुअल में जहां रॉकेट लॉन्च होता है फॉर सिक्योरिटी रीजन हमें 2 किलोमीटर रेडियस तक रहना भी अलाउ नहीं होता, तो आवाज रिकॉर्ड करना ऑब्वियसली इम्पॉसिबल है। तो फिल्मों के लिए वो एक फॉली है। इस तरह से मैं यहाँ पे आपको लाइव दिखाता हूँ। ये जो वीडियो देख रहे हो इसे ऑडियो नहीं है, ऑडियो में यहां से दूंगा इस माइक से। प्ले। तो 70% इस तरह से आवाज रिकॉर्ड की जाती है, 30% इसको कुछ इफेक्ट्स दिए जाते हैं। जैसे कि हम क्लोज शॉट देखते हैं तो आवाज लाउड होती है, लॉन्ग शॉट होता है, रॉकेट दूर दूर चला जाता है तो आवाज धीमी धीमी होती जाती है। इन कुछ इफेक्ट्स के कारण हमें पता नहीं चलता और इसको एडिट रूम में प्रॉपर विजुअल के साथ फ्रेम बाय फ्रेम मैच भी किया जाता है। ओके, इसके बाद इफेक्ट दिखाऊंगा। जैसे कि ऑलमोस्ट हमारे सभी फिल्मों में फाइट सीन है ऑलमोस्ट, और उसमें साउथ की फिल्म और हड्डी ना टूटे ऐसा हो ही नहीं सकता। पंच मारो तो 2-4 पसलियां टूटने की आवाज आती है, हाथ मरोड़ना, गर्दन मरोड़ना तो एकदम ही आम बात होती है, लेकिन रियल लाइफ में पॉसिबल है ये चीज?
मतलब कभी सुनाई देता है इतना लाउड आवाज, एकदम स्लाइटली सुन पाते हैं हम, कई बार मसल के कारण हम सुन भी नहीं पाते, डॉक्टर के पास भी जाते तो वो कहता है पहले एक्सरे निकालो, फिर पता चलता है कि भाई अपन हड्डी तोड़वा के आ चुके। तो ये जो आवाज होते हैं वो भी अलग से रिकॉर्ड किया जाता है। हड्डी टूटने की आवाज के लिए इस माइक के सामने गाजर या फिर मूली तोड़ा जाता है, तो आपको ऐसा सुनाई देता है कि भाई हड्डी टूट चुकी है। और जो हाथ मरोड़ा जाता है तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप लोगों ने अगर ऑब्जर्व किया होगा तो वो स्लो मोशन में होता है सीन। तो हाथ मरोड़ने की आवाज के लिए इस माइक के सामने प्याज की सब्जी होती है, लंबे पत्ते होते हैं, उसको इसके सामने धीरे धीरे मरोड़ते हैं तो आपको ऐसा सुनाई देता है कि भाई हाथ मरोड़ा है। और जो गर्दन तोड़ी जाती है, नेक पीस किया जाता है, वो किस तरह से होता है मैं यहाँ पे आपको लाइव दिखाता हूँ। और उसके लिए सिंपल मेरे पास एम्प्टी प्लास्टिक बोतल है, इससे वो आवाज प्रोड्यूस होगी, किस तरह से सुनते हैं। ओके प्ले। और इसके बाद जैसे कि अभी ठंड का मौसम चालू हो रहा है तो हम बहुत सारे फिल्मों में देखते हैं, खासकर जो बर्फीला प्रदेश दिखाया जाता है, कश्मीर वगैरह दिखाया जाता है, खासकर अपने हिंदुस्तान में पुराने फिल्मों में हम देखा है रोमांटिक सॉन्ग शुरू होने से पहले बोन फायर कैंप फायर वगैरह लगाया जाता था, राइट। तो वो हल्की हल्की जलने की लकड़ी की वगैरह भी आवाज हमें सुनाई देती है, या फिर आग की लपटों की, तो वो भी एक्चुअली हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते। अगर इतनी हीट के सामने इतना सेंसिटिव माइक रखेंगे तो ऑब्वियसली वो माइक डैमेज हो जाएगा। तो वो भी एक फॉली है, इस तरह से मैं आपको यहाँ पे लाइव दिखाता हूँ। उसके लिए सिंपल मेरे पास एक छोटा सा एम्प्टी प्लास्टिक का टुकड़ा है, इससे वो आवाज प्रोड्यूस होगी, किस तरह से सुनते हैं। और स्टार्टिंग में हम घोड़े के टापों की बात कर रहे थे, तो घोड़े के टापों के भी 4 फॉल इफेक्ट है, मतलब हम 4 तरह की आवाज सुनते हैं। घोड़ा प्लेन हार्ड सरफेस पे दौड़ता है तो आवाज अलग होती है, मिट्टी में कीचड़ में घास में दौड़ता है तो अलग आवाज होती है, तो हमें अलग अलग प्रॉप इस्तेमाल करने होंगे। यहाँ पे मैं इफेक्ट दिखाऊंगा हार्ड सरफेस का, और वो आवाज रिकॉर्ड करने के लिए मेरे पास सिंपल द शेल ऑफ कोकोनट, इससे वो आवाज प्रोड्यूस होगी, इस तरह से सुनते हैं। ले बाय द वे आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये 2 पैर का घोड़ा था। तो ये एक्चुअली ट्रिक है, हम फिल्मों में थोड़ा विजुअल में इन्वॉल्व हो जाते हैं, ऑडियो की तरफ ज्यादा ध्यान नहीं देते, लेकिन अगर हार्ड सरफेस का अगर आप ऑडियो सुनोगे किसी भी फिल्म में तो वो आपको डेफिनेटली मिसमैच लेके आएगा, क्योंकि वो 4 पैर पे दौड़ता है, हम 2 पे दौड़ा। ओके, तो कैसा लगा फॉली? अगली बार फिल्म देखने जाओगे तो दिमाग में जरूर आएगा, खासकर फाइट सीन देखो तो बोलोगे ये तो साला बॉटल तोड़ता है। और एक बात बताना चाहूंगा कि मैं फॉली एक्सपर्ट नहीं हूँ। एक्चुअली हमारे फॉली आर्टिस्ट आज यहाँ पे मौजूद नहीं थे, तो मैंने बस कुछ आसान ट्रिक्स एज अ बैकअप सीख लिए थे। आई होप आपको रियलिस्टिक लगा होगा। थैंक यू। तो फॉली का स्टूडियो भी होता है और उसमें हम कुछ और अनोखे तरीके से आवाजें किस तरह से रिकॉर्ड करते हैं, देखते हैं एवी के जरिए। थैंक यू सो मच। The first films that I apprenticed on was Empire Strikes Back. That one was a landmark for me because that got me motivated to do Foley. You know, it can come rolling in or it can just be, okay.
नशा मेरा नशा मेरा नशा मेरा हाँ जोरदार लगा है, लेकिन उतना जोरदार लग नहीं सकता, लेकिन हमको साउंड में लगा। ओके तो जैसे कि ओके इसके बाद बारी आती है संगीत की। संगीत फिल्म की धड़कन होता है, ठीक है ना। संगीत चाहे फिल्म का हो, सीरियल का हो। नंदनी मथुरा चली, आए नंद किशोर, वासुदेव की गोद में आज बसती हूँ लोग, मैं दुनिया भुला दूंगा तेरी चाहत में। तो आइए संगीत के बारे में हम बताना चाहेंगे। ये हमारे विशाल जी प्लेबैक सिंगर है, जिन्होंने कई एल्बम में गाना भी गाया है, आने वाली फिल्म में भी इनको सुनोगे आप। तो आइए एक बार जोरदार तालियां विशाल जी के लिए। Thank you so much, sir. Hello everyone, कैसे हो सब? Okay, everyone is looking very fresh. By the way, myself Vishal and I'm gonna tell you something about recording studio. इसके बारे में क्या ही बताऊं, वैसे आप सबको सब कुछ पता है, क्योंकि आज का जमाना वो है ना जहाँ पे आप 15 सेकंड, 18 सेकंड, 30, 1 मिनट, इसके अंदर ही आप रील के अंदर बहुत सारे खूबसूरत सिंगर्स को सुनते हो, मेल फीमेल दोनों, और बहुत अच्छा वो गाते, पुराने सॉन्ग, नए सॉन्ग, खुद के सॉन्ग, राइट। लेकिन ये सारी चीजें पहले पॉसिबल नहीं थी। सर आप बाद में बात करोगे चलेगा? कैमरा वाले सर, आप बाद में बात करोगे चलेगा? हाँ प्लीज, क्योंकि डिस्टर्ब हो रहा है। ओके, हियर वी गो देन। ओके ग्रेट, आराम से जाओ, गिर जाओ। ओके, मैं क्या बोल रहा था यार, रील्स की बात बोल रहा था, राइट। ये पॉसिबल क्यों है ना, पहले ऐसे नहीं था। मतलब किशोर कुमार सर अगर होते थे, लेट्स कंसीडर इंस्टाग्राम किशोर कुमार सर के जमाने में होता था, क्या मजा आता था यार। मतलब कितना डेटा कंटेंट होता था हमारे पास ना, स्पेशल, बिल्कुल जो किशोर कुमार के स्पेशल हम लगाते थे। लेकिन अभी ये पॉसिबल है बिकॉज वी आर यूजिंग सॉफ्टवेयर। कब से हम यूज कर रहे हैं? ऋतिक रोशन की कहो ना प्यारे आई थी 2001 में, तब से जो सॉफ्टवेयर हमने यूज करना चालू किया है ना, अब तक AI भी उसके अंदर अभी आ गया, बहुत सूदिंग और हसल फ्री काम हम कर पाते हैं। लेकिन अभी के सॉन्ग ऐसे बनते हैं, इवन बैकग्राउंड स्कोर, चाहे एवेंजर्स रहे, हॉलीवुड, बॉलीवुड, टॉलीवुड, बाहुबली, ब्रह्मास्त्र, कुछ भी रहे, जितना म्यूजिक आप सुनते हो ना, हर बार हर फिल्म के लिए सारा म्यूजिक लाइव प्ले नहीं किया जाता है, जैसे पहले करना पड़ता था। पहले सब कुछ लाइव ही प्ले करना पड़ता था, रिकॉर्ड करना पड़ता था, क्योंकि सॉफ्टवेयर नहीं थे। तो जो आपको सुनना है वो आपको बजाना ही पड़ेगा, तभी जाके वैसे इमोशन के साथ वो सुना ही देगा। इसलिए पहले क्या होता था, किशोर कुमार सर, लता दीदी, मोहम्मद रफी सर, इनके साथ में आप एज अ लाइव म्यूजिशियन 2-2 महीना रिहर्सल्स करके फिर रिकॉर्ड करते थे प्रिसीजन के साथ। और रील के ऊपर पहले रिकॉर्ड होता था। रील के ऊपर जब रिकॉर्ड होता था तब मैकेनिकली रिकॉर्ड होता था, स्क्रैच होके प्रिंट होता था सारा जो भी आप कुछ प्ले कर रहे हो, राइट। इसलिए पुराने सॉन्ग क्लियर नहीं बजते, बाद में क्लियर होने लगे क्योंकि ऑडियो इलेक्ट्रॉनिक्स इंप्रूव होने लगा, इसलिए क्लियर होने लगे। लेकिन जब डिजिटल जमाना आया तब क्रिस्टल क्लियर हो गया लिटरली सब कुछ। अभी के सॉन्ग कितने क्लियर है, वही पुराने सॉन्ग सुनोगे, कंपेयर करोगे तो आपको भी समझ में आएगा, क्योंकि पुराने सॉन्ग स्वीटली डिस्टॉर्टेड है, वो क्लियर नहीं, लेकिन स्वीटली फिर भी हमें अच्छे लगते हैं वो सॉन्ग्स, राइट। लेकिन अभी बर्थडे केक जैसे कैसे सॉन्ग बनते हैं, बर्थडे केक के अंदर क्या होता है, 70-80% ब्रेड होता है बेस, उसके ऊपर फिर लेयर आती है क्रीम की, फिर डेकोरेशन आता है, फिर चॉकलेट आएगा, एंड देन चेरी ऑन द केक, केक बन गया, आप वो बाय करते हो मॉर्जिनिस से। तो 70-80% म्यूजिक के भी अंदर हम क्या करते हैं, लगभग मैं 90% प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूँ, हर एक प्रोजेक्ट की नहीं, उसके अंदर 70-80% म्यूजिक जो है ना हम बैठे बैठे सॉफ्टवेयर से बनाते हैं। हो गया बर्थडे केक